आज जो है मेरा एक गेमिंग पीसी लेने का मन हो रहा था और मैंने अमेज़न पे सर्च किया। मुझे जो है बहुत सारा गेमिंग पीसी मिला जिसका प्राइस देख के मेरा किडनी बाहर आ गया और मैंने सोचा कि मेरे पास जो लैपटॉप है, अगर मैं लैपटॉप में एक गेमिंग कीबोर्ड लगा दूं और एक मॉनिटर लगा दूं। और ये जो लैपटॉप है मैंने सेकेंड हैंड लिया था 15,000 रुपये में और इसका डिस्प्ले आप लोग देख सकते हैं ख़राब है, तो एक मॉनिटर लगाना ज़रूरी है। एक मॉनिटर जो है बाद में बाई करूँगा, पहले गेमिंग कीबोर्ड बाई कर लेता हूँ। और मेरे पास 1000 रुपया है, तो 1000 रुपये में अंडर 1000 रुपये में मुझे एक गेमिंग कीबोर्ड मिला और मैंने इसको बाई किया। इससे भी सस्ता गेमिंग कीबोर्ड मिलता है, लेकिन मैंने इस कीबोर्ड को बाई किया क्योंकि मुझे ये पसंद आ गया और मैंने इसको बाई किया। ये जो है 7 दिन लगेगा मेरे लोकेशन में आने में। 1 week later. बॉक्स आ गया है अमेज़न से, आप लोग देख सकते हैं। सामने एक थोपरा है, किसका थोपरा है नहीं मालूम है मुझे। आप लोगों को पता है तो कमेंट करके बता देना। और यह साकू सब्जी करने वाला साकू, तो इसी से अनबॉक्सिंग करने वाला हो। तब तक हमारे इस टॉपिक हंड्रेड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं अपलोड करते रहता हूँ अनबॉक्सिंग मोबाइल रिलेटेड, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। बॉक्स का पैकेजिंग है बहुत ही अच्छी तरीके से दिया है, आप लोग देख सकते हैं। और ये अंदर क्या है, द्रौपदी का सर है, ख़त्म ही नहीं हो रहा है, बहुत लंबा है, आप लोग देख सकते हैं। मैं बॉक्स को जो है नीचे भी रख देता हूँ, अभी 1 मिनट नीचे रख दिया, अभी भी ख़त्म नहीं हो रहा है। इसको पहन लूँ मतलब कि क्या है ये, तो इसको मैं रख देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही लंबा है, फिर से दिखा देता हूँ आप लोगों को। अभी जो मेन प्रोडक्ट को बाहर निकालता हूँ, मेरा गेमिंग कीबोर्ड, तो ये आ गया है, देख सकते हैं इसका बॉक्स। और यहाँ पे क्या क्या लिखा है आप लोग देख सकते हैं। वो मैंने उल्टा पकड़ा है, अभी सही कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या लिखा है, आप लोग पढ़ सकते हैं। और पीछे भी कुछ लिखा है, इसको भी पढ़ सकते हैं। और इसको बॉक्स को ओपन करता हूँ और प्रोडक्ट को बाहर निकाल के आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे हमें एक कार्ड मिलता है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, अगर कीबोर्ड में प्रॉब्लम आए तो इसको फ़ोन कर सकते हैं। और 2 स्टिकर दिया है, एक स्टिकर मैं अपने फ़ोन में लगाऊंगा। और इसका जो केबल है बहुत ही अच्छा केबल यूज़ किया गया है, देख सकते हैं इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। और ये है मेन चीज़ हमारा कीबोर्ड। सच बताऊँ तो कीबोर्ड जो है बहुत ही मस्त लग रहा है। Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, अब बात करते हैं इसमें ब्राइटनेस इफेक्ट कंट्रोल में क्या क्या मिलता है। अगर आप FN+ लाइट की को प्रेस करोगे, आप रीडिंग इफेक्ट मिलेगा इस कीबोर्ड में। लाइट जो है थोड़ा सा बंद होगा और थोड़ी देर बाद चालू होगा। और अगर फिर से अगर FN+ लाइट की को प्रेस करोगे तो ये जो ब्रीडिंग इफेक्ट है बंद हो जाएगा। और अगर FN+ डाउन करोगे तो आप जो है कीबोर्ड का ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब कि कीबोर्ड का ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हैं अप डाउन करके। और बात करो इसमें जो है लाइट बंद भी कर सकते हैं इस लाइट की को प्रेस करके। इस कीबोर्ड में जो है टाइपिंग करने में बहुत ही मज़ा आता है, क्योंकि इसमें जो साउंड निकलता है, Oh my god! Wow! और जब मैंने इस कीबोर्ड से गेम खेला GTA 5 को, मज़ा आया।
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.